जिसके भी घर में छोटे बच्चे होंगे वो मेरी इस बात से बिल्कुल एग्री करेगा कि 2 या 3 दिन में उन लोगों को कुछ नया खाने को चाहिए। उसी चक्कर में मैंने बनाए थे ये स्टफ्ड बाओ बन, जो पहली बार में ही इतने अच्छे बने कि बच्चे इसकी रोज़ डिमांड करने लगे। एक बोल में 1 चम्मच यीस्ट, 2 चम्मच चीनी और थोड़ा सा लुकवार्म वाटर। अब हम यीस्ट को एक्टिव होने के लिए रख देंगे। 2 कप मैदा लिया है, उसमें डाल दिया है थोड़ा नमक और उसके बाद मैंने डाल दिया है जो हमने यीस्ट को एक्टिव करने रखी थी वो। देखिए कितने अच्छे से यीस्ट एक्टिव हो चुकी है। सॉफ्ट आटा लगा के मैंने इसको ढक दिया था और ज़्यादा गर्मी होने की वजह से ये आधे घंटे में ही डबल हो चुका था। बाद में मैंने इसमें 2 चम्मच बटर मिलाकर फिर से इसको गूँध के रख दिया। आप अपने हिसाब से इसके लिए कोई भी स्टफिंग बना सकते हो। मैंने चिकन की बनाई थी। आटे में से मैंने एक पेड़ा लिया है, उसको अच्छे से फ्लैट करेंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे चिकन की स्टफिंग। किनारियों को मोड़ते हुए हम उसको बन का शेप दे देंगे। एक एक करके सारे बन बना लेंगे और उसको भी 15 मिनट का रेस्ट देंगे। 15 मिनट के बाद आप देखोगे कि ये बन भी फूल गए हैं। कढ़ाई में हम गर्म पानी चढ़ाएंगे। जैसे पानी गर्म होगा उसमें बन सेट करके 12 से 15 मिनट तक उसको स्टीम होने देंगे और बाद में आप देखोगे कि आपके यम्मी से बन बिल्कुल रेडी है। लास्ट में इस चिकन बाव बन का स्वाद 4 गुना और बढ़ाने के लिए मैंने इस पे लगा दिया है चिली ऑयल। अगर आप चाहो तो बटर या गार्लिक बटर भी लगा सकते हो। चलिए अब मैं आपको ये तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए है ना बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी। एक बार आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और सबको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।